गाइस सौम्या का मैंने ब्लॉग मैंने स्टार्ट किया है। ये रही सौम्या, ये रही। एंड So guys, today we are in वृंदावन और हमने अभी बाकी बिहारी के दर्शन किए हैं। We are enjoying a trip. Yes, हम बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं। थोड़ी सी दिक्कत भी हो रही है हमें, थोड़ी सी भीड़ में टक्कर वक्कर खा के आए हैं। भीड़ में टक्कर। आज कुछ ज़्यादा ही भीड़ है। एक्चुअली कार्तिक मास खत्म होने वाला है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे भीड़ है। एंड हे गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो हम आए हैं वृंदावन में घूमने के लिए एंड हमें बांके बिहारी के दर्शन करने थे। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर गाइस इतनी भीड़ थी बांके बिहारी की सिर्फ एक झलक पाने के लिए। यहाँ पे इतनी भीड़, सीरियसली गाइस। बट फाइनली इस भीड़ को हमने कैसे भी करके झेला एंड हमने बांके बिहारी के दर्शन किए। उसके बाद हमने थोड़ी सी शॉपिंग की एंड गाइस भीड़ में तो ऑलमोस्ट हमारी चटनी बन चुकी थी, तो हमें इतनी जोरों की भूख लगी थी तो हम आ गए रेस्टोरेंट में कुछ खाने के लिए एंड हमने खाना वाना खाया। गाइस फिर हमने पूरा वृंदावन घूमा एंड